नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका दोस्त अमन भगत और आप सबका फिर से स्वागत करता हूं हमारी इस नई वीडियो में। तो दोस्तों, जैसे कि आप स्क्रीन पे एक स्क्रीनशॉट देख पा रहे होंगे जो कि मेरा खुद का फ़ोन का स्क्रीनशॉट है, जिसमें आपको लिखा हुआ दिख रहा होगा इमरजेंसी अलर्ट सीवियर। तो ऐसा नोटिफिकेशन शायद आपके भी फ़ोन में आया होगा। नोटिफिकेशन क्या, बेसिकली एक पॉपअप आ जाता है पूरे आपके स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। और साथ में जो कि ये आपका फ़ोन पूरा एकदम अजीब से साउंड करने लग जाता है, टैं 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 करके, जैसे लगता है पता नहीं क्या हो गया, ठीक है। और आप ये चीज़ को देख के बहुत ज़्यादा डर भी गए होंगे अगर आपके फ़ोन में ये आया होगा। और मेरे को लगता है कि ज़्यादातर लोग जो ये वीडियो देख रहे हैं मेरा, उन लोगों के फ़ोन में ये चीज़ आ चुका है, इसीलिए मेरा वीडियो देख रहे हैं, ठीक है। तो बेसिकली आजकल ये हो क्या रहा है, बेसिकली इसके बारे में मैं बात करने वाला हूँ। बहुत सारे लोग डर जाते हैं कि भाई ये वायरस है ना, क्या है, क्या हो गया मेरे फ़ोन को, अचानक किसी हैकर ने तो कहीं हैक नहीं कर लिया। तो बहुत सारे मन में डाउट आते हैं। भाई डाउट आने वाली बात भी है, एकदम अजीब सा भाई पॉपअप आ जाता है स्क्रीन में इतना बड़ा, और पूरा टैं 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 एकदम अजीब सा साउंड करने लग जाता है, तो लोग तो डरेंगे ही भाई, अब कॉमन सी बात है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि बेसिकली जो आपको ये देखने को मिलता है ना स्क्रीन के ऊपर में, तो ये कोई डरने वाली बात नहीं है। ये जो है ना, अभी इंडियन गवर्नमेंट सबके फ़ोन पे भेज रही है। ये बेसिकली एक सिस्टम है जो इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा यूज़ किया जा रहा है। बेसिकली सभी फ़ोन में, जितने भी एंड्रॉयड फ़ोन आते हैं, सब में ये सिस्टम आपको कंपनी से दिया हुआ मिलता है, जो कि इमरजेंसी के केस में यूज़ होता है। अगर आप फॉरेन कंट्रीज़ की बात करो, यूएसए वगैरह में, तो ऑलरेडी इस सिस्टम को चालू कर दिया गया है बहुत साल पहले और ऑलरेडी यूज़ में है। तो बेसिकली इससे होता क्या है, सबसे पहले वो जान लेते हैं। इससे ये होता है कि मान लीजिए आपके एरिया में मान लो अर्थक्वेक आने वाला है, भूकंप आने वाला है, ठीक है। तो उसका जो नोटिफिकेशन है आपको कुछ सेकंड पहले ही आपके फ़ोन में देखने को मिल जाएगा। आपका फ़ोन पहले ही बजने लग जाएगा। इंडियन गवर्नमेंट पहले ही आपको सचेत कर देगी कि अर्थक्वेक आने वाला है, इतना मैग्नीट्यूड का आने वाला है, ठीक है। आप कहीं एक अच्छा जगह लेके छुप जाइए। तो इस टाइप का नोटिफिकेशन आ सकता है। वैसे मान लो अगर कोई लड़ाई युद्ध वगैरह हो जाता है, कोई आपस में देश में या कोई शहर में, या कोई दंगा हो जाता है, कुछ भी हो जाता है, कुछ बड़ा होता है, तो उस केस में भी आपको जो कि है नोटिफिकेशन दिया जाएगा फटाक से इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, और आपका फ़ोन ऐसी आवाज़ करेगा और आपके फ़ोन में ये चीज़ दिखाई देगा पॉपअप, ठीक है। और बेसिकली जो पॉपअप आता है उसमें लिखा भी रहता है कि क्या चीज़ हुआ है, किस चीज़ के लिए जो कि है इंडियन गवर्नमेंट हमें बता रही है। बेसिकली ये जो कि है ना, आपदा विपदा के समय काम आने के लिए जो कि है सिस्टम को बनाया गया है। इंडियन गवर्नमेंट अब हर जगह तो अचानक नहीं पहुंच पाएगी अगर मान लो कुछ अर्जेंट चीज़ बताना हो इंडियन गवर्नमेंट को, इसीलिए इस सिस्टम को चालू किया जा रहा है इंडिया में। वैसे एंड्रॉयड फ़ोन में तो पहले से सिस्टम मिलता था, पर इंडियन गवर्नमेंट अब इसका यूज़ करने लगी है। पहले तो यूज़ नहीं करती थी, अब इसका यूज़ होने वाला है। बेसिकली ये जो आपको नोटिफिकेशन सब आ रहा है, अभी ये टेस्टिंग फेज पे उसी का नोटिफिकेशन आ रहा है। ये जो कि है इंडियन गवर्नमेंट सेंट्रल से भी एक बार टेस्ट किया जा रहा है, और साथ में आपकी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ये टेस्ट किया जा रहा है। तो आपको हो सकता है कि एक से ज़्यादा बार जो कि है ऐसा नोटिफिकेशन देखने को आपकी स्क्रीन पे मिल जाएगा, ठीक है। जैसे कि मेरा नोटिफिकेशन में आप देख लो, इधर क्या लिखा हुआ है, दिस इज़ ए सैम्पल टेस्टिंग मैसेज। तो इधर क्लियरली लिखा हुआ है कि एक सैम्पल टेस्टिंग मैसेज है, ठीक है। और ये सेंड किसने किया है, सेंड थ्रू सेल ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम बाय डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो जैसे कि आप देख सकते हो, इधर क्लियरली लिखा भी है कि भाई टेली कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट है जो गवर्नमेंट का, उन्होंने इस नोटिफिकेशन को मेरे फ़ोन में भेजा है, ठीक है। प्लीज़ इग्नोर दिस मैसेज एज नो एक्शन इज़ रिक्वायर्ड। तो इधर इन्होंने लिखा भी है कि ये जो कि है इग्नोर करने के लिए इस मैसेज को, इस पर नो एक्शन, कोई एक्शन लेने का ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे करके बताया जा रहा है, ठीक है। और भी नीचे बहुत कुछ लिखा हुआ है। तो बेसिकली मैं आपको सिंपल वर्ड्स में यही समझाना चाहूँगा कि आपदा विपदा के समय के लिए जो कि है सिस्टम को रेडी किया जा रहा है इंडिया में, ताकि मान लो कोई भी नेचुरल कलामिटी होता है, अचानक से मान लो भूकंप आने वाला है, फ्लड आने वाला है आपके एरिया में, या बहुत जोर की हवाएं चलने वाली है, कुछ भी चीज़ के बारे में इंडियन गवर्नमेंट को आपको तुरंत अगर बताना होगा, तो वो अगर मान लो टीवी पे अगर इंडियन गवर्नमेंट बताने जाती है या आपको मैसेज करके बताने चाहती है, तो वो बहुत टाइम लगता है लोगों तक पहुंचने में, क्योंकि लोग जो कि है गांव देहात में बहुत दूर दूर भी रहते हैं, तो बहुत पहुंचने में टाइम लगता है, ठीक है। पर आपका फ़ोन अगर आपके पास है, आजकल तो देखो सभी के पास एक एंड्रॉयड फ़ोन रहता ही है, गरीब से गरीब लोग के पास आजकल एंड्रॉयड फ़ोन एक रहता ही है, ठीक है। आजकल हम लोग का इंडिया इतना एडवांस तो हो चुका है, तो इसलिए इंडियन गवर्नमेंट ने ये स्टेप लिया है कि मतलब कि मान लो कभी भी कुछ एकदम इमरजेंसी अलर्ट देना हो इंडियन गवर्नमेंट को, तो तुरंत जो कि है सबके फ़ोन पर ब्रॉडकास्ट कर देगी इस चीज़ को, और सबको तुरंत इस चीज़ के बारे में मालूम चल जाएगा। और जो भी चीज़ के बारे में इंडियन गवर्नमेंट बताएगी वो आपको स्क्रीन पर ही लिखा हुआ मिल जाएगा कि क्या चीज़ इंडियन गवर्नमेंट हम लोग को बताना चाह रही है, ठीक है। तो यही बेसिकली एक सिस्टम है जो कि हम लोग के लिए ही बनाया जा रहा है, हम लोग के सेफ्टी के लिए बनाया जा रहा है। तो ये क्या कह सकते हैं कि अच्छा स्टेप लिया जा रहा है इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से। और जो लोग डर रहे थे कि भाई क्या है, नहीं है, कोई वायरस आ गया, कोई हैकर ने हैक कर लिया, तो ऐसा कुछ नहीं है, ये कुछ नहीं है। ये जस्ट जो कि है एक अलर्ट सिस्टम है जो आपके फ़ोन में पहले से ही दिया जाता है एंड्रॉयड फ़ोन में। अब भाई इसमें से बहुत लोग चाहते होंगे कि इसे हम ऑफ़ कर सकते कि नहीं कर सकते, तो मैं बताना चाहूँगी भाई इसे ऑफ़ भी किया जा सकता है, सेटिंग में ऑप्शन रहता है इसे ऑफ़ करने का। पर मैं आपको यही बोलूँगा कि भाई आप कभी भी इसे ऑफ़ मत करो, क्योंकि ये आपको बहुत ही क्रूशियल
क्रिटिकल टाइम पे जो कि ये हेल्प कर सकती है। मान लो अगर कुछ नेचुरल कलामिटीज़ अचानक कुछ होने वाला है, फ्लड आने वाला है, आंधी तूफान बहुत बड़ा आने वाला है, भूकंप आने वाला है, या कोई मतलब कि वॉर वगैरह होने वाला है, कुछ भी होने वाला है, तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलेगा। तो ये एक तरह से कह सकते हैं काम का चीज़ है, तो इसको कभी भी बंद मत करो, ठीक है। वैसे आपको बंद करने का ऑप्शन आपके फ़ोन में मिलता है, पर इसे कभी भी बंद मत करना, वही बेटर रहेगा। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो में एक लाइक जरूर कर देना, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।